तो कैसे हैं आप लोग? वेलकम बैक हो गया अनदर व्लॉग में। तो यार इस टाइम मैं हूँ फेरी मेडोस, जो कि बाबूसर टॉप से होते हुए चिल्लास से आगे रायकोट से लेके जीप आती है ऊपर फेरी मेडोस, आपको रास्ते में उतार देगी और 6 घंटे की हाइकिंग के बाद फेरी मेडोस आते हैं। तो मुझे इस टाइम यहाँ पे 2 से 3 दिन हो चुके हैं। तो कल हम गए हुए थे फेरी मेडोस के आगे जो पॉइंट्स हैं वो एक्सप्लोर करने, मींस के ब्याल कैंप, उसके बाद व्यू पॉइंट और हम बेस कैंप। ब्याल कैंप और व्यू पॉइंट तो हमने बहुत अच्छे गुजारे। तो जब हम आगे बेस कैंप की तरफ गए हैं उधर हम सेफली पहुंचे हैं, बहुत इंजॉय किया। वास्वी तो बादलों ने हमें घेर लिया, उधर बहुत तेज़ बारिश होगी। तो आपने मेरे पिछले व्लॉग में देखा ही होगा कि मुझे चोटें लगी थी लैंडस्लाइडिंग की वजह से, हम काफ़ी लोग फंस गए थे। तो और हमारा जो टूर गया था, जो हम टूर लेके आए 22 से 24 लोग, उनमें से हम सिर्फ 3 गए थे बेस कैंप पे और 2 वापस सेफली आए थे और एक बीच में लैंडस्लाइडिंग की वजह से फंस गया था जो ट्रैक था। फिर उन्होंने ट्रैक छोड़ के नीचे नंगा पर्वत के ग्लेशियर्स में चले गए, वहाँ से होते हुए ऊपर आए। और यहाँ के जो पठान है, व्यू पॉइंट के जो पठान है, रहायशी हैं, उन हमारे साथ ना एक गिलगित फैमिली थी जो हुंजा से आई थी, वो भी फेरी मेडोज एक्सप्लोर करने आई थी। तो उनकी फैमिली काफ़ी परेशान थी, वो काफ़ी देर से व्यू पॉइंट पे बैठे हुए थे। तो उनके 4 लोग आगे गए हुए थे बेस कैंप हमारे साथ ही। तो उनकी वजह से जो उनके रहायशी हैं वो हमें ढूंढने निकले। हम 2 तो पहले पहुंच गए थे, तो जो बाकी उनके 4 लोग थे और हमारे काफ़ी ज़्यादा लोग थे, 11-12 उधर गए हुए थे। हमारे नहीं थे, हम 3 ही थे। तो अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है जो यहाँ के यार पंजाबियों से बहुत ज़्यादा वफादार जो होते हैं ना, ये पठान लोग होते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है वो हमें ढूंढने, हम सेफली व्यू पॉइंट पे पहुँचे। उन्होंने हमें चाय शाय पिलाई, ब्रेड वगैरह दी। उसके बाद हमारा प्लान था, जो फैमिली थी ना गिलगित की हुंजा वाली, उन्होंने आना था फेरी मेडोस। तो वो सब निकल गए। हम सब का प्लान था कि हम भी इनके साथ चलें। हमने सब ने अपने कपड़े शुपड़े गीले थे सुखाए। तो हम वहाँ से बाहर निकले तो इतनी ठंड, इतनी तेज़ बारिश। तो जो मेरे 2 दोस्त थे, हम 3 थे ना, हम 2 दोस्त और 4 लोग लाहौर के थे, वो उधर ही रुक गए। मैंने हिम्मत करके मैं तो इधर फेरी मेडोस वापस आ गया। तो व्यू पॉइंट से फेरी मेडोस तक का सफ़र भी 2.5 से 3 घंटे का है। और मैं रात के अंधेरे में लाइट चला के आया। तो आपने मेरे पिछले व्लॉग में मेरी हालत भी देखी होगी, मेरे पाँव पे चोट लगी। मैं था और एक और लड़का था गिलगित वाला, उनके हम दोनों को लैंडस्लाइडिंग की वजह से चोट लगी है। बाकी टोटली अल्हम्दुलिल्लाह सेफ़ थे। मुझे भी कोई ज़्यादा नहीं लगी, थोड़ी बहुत ही लगी थी। तो मज़ा काफ़ी है उसका ट्रैक। मैं क्योंकि एडवेंचर का शौकीन हूँ, हाइकिंग का, तो बहुत मज़ा आया उधर। आई रियली एंजॉय इट। और यार फेरी मेडोस यही नहीं कि यार बहुत डेंजरस है, आना चाहिए जो एडवेंचर के शौकीन है। और मैं आपको यह मशवरा दूंगा कि व्यू पॉइंट से आगे ना जाएं। अगर आगे जाना है तो समिट के लिए जाएं कि नांगा पर्वत सर करना है, नहीं ना सर करना तो बेस कैंप से व्यू पॉइंट से पीछे पीछे ही रहें। और साथ एक स्टिक, कैप, जैकेट, पानी की बोतल ये लाजमी रखें, ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। और जून जुलाई के महीने में लाजमी जाएं। मानसून के मौसम में कभी ना जाएं, यहाँ के मौसम का कोई एतबार नहीं, बिल्कुल साफ था मौसम। हम ऊपर गए हैं, साथ ही बादलों ने हमें घेर लिया और साथ ही बारिश होगी। और यहाँ पे हम आए तो यहाँ पे कोई बारिश नहीं थी हो रही। तो आज अब हमारा प्लान ये है कि यार आज हमारा आखिरी डे था फेरी मेडोस और कल काफ़ी बारिश हुई है। तो पता चला नीचे से कि लैंडस्लाइडिंग की वजह से चिल्लास, रायकोट सारे मसंगे लैंडस्लाइडिंग की वजह से बंद है। 2-3 गाड़ियों का एक्सीडेंट भी हुआ, वो नीचे गिर गई हैं खाई में। अब देखते हैं, मशवरा कर रहे हैं हम जाएँ या ना जाएँ। अगर हम गए तो आज की रात हमारी नारायण में होगी, अगर ना गए तो आज भी हम फेरी मेडोस में ही स्टे करेंगे। तो लेट्स सी, मेरा तो यही है कि यार नारायण भी एक्सप्लोर करना चाहिए, नारायण चलना चाहिए। अब देखें, अगर रस्तों ने हमारा साथ दिया तो हम ज़रूर जाएंगे, नहीं तो अदरवाइज़ हम यहीं पे हैं। ये नज़ारा चेक करें। और जो ये लोग जा रहे हैं ना पठान लोग, इनके साथ ही मैं कल आया था नीचे। तो मुझे इन्होंने अभी बताया कि आप जो रायकोट से जीप लेके आए थे ना, जहाँ पे बड़ी छुट्टा है, वहाँ वो वाला रास्ता भी बंद है जीप वाला। तो इसका मतलब हमें आज 6 किलोमीटर नीचे जीप तक और उससे 8 किलोमीटर नीचे पैदल ही जाना होगा। बहुत बुरे फंसे हैं यार आपके यहाँ पे आके। मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि मानसून के मौसम में कभी ना आना, बंदा फंस जाता है। और यहाँ पे बंदा चलो फंस भी जाए ना, इधर का खर्चा बहुत है। इधर 700 रुपये की दाल और चावल की प्लेट है, 700 रुपये की। इधर हमारा बंदा आ नहीं सकता। लेट्स बाकी आपको व्यू दिखाते हैं और साथ साथ बताते रहेंगे कि क्या प्लान है, जाना है या नहीं जाना। ये देखें, ये नंगा पर्वत इस टाइम फिर बादलों में ढका हुआ है। उधर का मौसम ख़राब ही रहना और इस टाइम यहाँ पे तो बारिश है। ये देखिए।
और ये हमारा रिज़ॉर्ट, ये हमारे दोस्त ऊपर बैठे हुए हैं, शीशा शीशा पी रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, ये भी लोग बैठे हैं। ये हमारा रिज़ॉर्ट है। तो सड़कें बंद होने की वजह से हमारा प्लान कैंसिल है। तो आज रात हमारी दोबारा फेरी मेडोज़ में ही होगी। तो जो लोग फंसे हुए हैं, इस भाइयों ने भी जाना था, तो ये यहाँ पे वॉलीबॉल खेलने लग गए हैं। और ये जो हमारी टीम है ये क्रिकेट खेलने लग गई है। और क्या सीन है, ऐसे व्यू के सामने क्रिकेट खेलना एक अलग ही मंजर है। बहुत मज़ा आ रहा है हमें यहाँ पे, क्योंकि हम अब क्रिकेट खेलने के अलावा, इसके अलावा और कोई एक्टिविटी रह नहीं ना गई। बाकी तो सब चीज़ें हमने एक्सप्लोर कर ली हैं। व्यूज़ भी ब्याल कैंप फिर लिया है, व्यू पॉइंट भी घूम लिया है, बेस कैंप भी चले गए, और इसके अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं है। बाकी अब ये क्रिकेट खेलते हैं और देखते हैं रात हमारी आज का दिन कैसे स्पेंड होता है। और बारिश भी होने लग गई है थोड़ी थोड़ी। अब आपको एक और चीज़ का नज़ारा कराता हूँ। तो ये कैंपिंग हट्स तो आपने आपको दिखाए ही हुए हैं। तो ये कैंपिंग, इसके अंदर जाके देखते हैं ये वाटर प्रूफ है कि नहीं। ये क्या सिस्टम है, ओए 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 ओए, ये सीन है कैंपिंग का, और बहुत अच्छा सीन है ये कैंपिंग। ये कैंपिंग है, ये नीचे मैट्रेस बिछा हुआ है, सारा वाटर प्रूफ है। पर बारिश हो रही है, बट मेरे पे बारिश नहीं आ रही। अच्छा सीन बनाया, बट ये वो रूम से का ही से गंदा है। बंदा मिट्टी वगैरह में सोना, नीचे अगर बारिश काफ़ी ज़्यादा हो तो पानी खड़ा होके ऊपर आ जाना, हम बाहर निकलते हैं। यार अब हमारे पास करने को कुछ भी नहीं है, तो हमने सोचा क्यों ना अपने रिजॉर्ट के सामने शीशा लगा लिया जाए, और ये व्यू के सामने बैठ के शीशा पीने का भी अपना ही मज़ा। टीम हमारी अभी भी वो क्रिकेट खेल रही है, ये जो यहाँ के राशि हैं ये वॉलीबॉल खेल रहे हैं। जा मिर्ची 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 मिर्ची, ये मेरा दोस्त बन गया ये मिर्ची, ये उसको तंग कर रहा है कुत्ते को। और ये भाई मुझे घुमाने लेके आए हैं, टाइम नहीं था स्पेंड हो रहा। तो यहाँ के लोग यार बहुत ही अच्छे हैं। तो मुझे कहते हैं आप क्या कर रहे हैं, मैं कहा वेला बैठा हूँ। तो कहते हैं आओ आपको मैं एक चीज़ दिखा के लाऊँ। मैं कहा क्या चीज़? तो कहता है आओ आपको फेरी मेडोज़ की झील दिखा के लाऊँ। और इस टाइम मैं झील पे ही हूँ, ये देखें, ये फेरी मेडोज़ की झील है। ये बहुत लोग कम जानते हैं, बट ये फेरी मेडोज़ के बिल्कुल 2 मिनट के साथ ही है, बड़ी प्यारी झील है। और ये यहाँ से पानी आता है, यहाँ से। मिर्ची मिर्ची इधर आ, मिर्ची कोई एक और चीज़ दिखाता हूँ कि जिस लिए लोग फेरी मेडोज़ आते हैं और यहाँ पे स्टे करते हैं। एक तो है हो गया ना ये नंगा पर्वत, इसके अलावा एक ऐसी चीज़ है कि यहाँ पे ना झील नहीं है। ये देखें, ये पानी खड़ा हुआ है और इसमें ना नंगा पर्वत का अक्स नज़र आता है। वो देखें, ये सारा नंगा पर्वत का अक्स, और ये नंगा पर्वत ऊपर भी और नीचे भी। इस टाइम में बादलों में ढका हुआ है, इसलिए साफ नज़र नहीं आ रहा। तो ये बहुत प्यारा सीन होता है यहाँ पे। भी तो होता है ना, इतनी अव्वल होती क्या बात थी। उसने उसका मुंह पकड़ लिया वाइट वाला। वाइट वाला बहुत तगड़ा है अहमद। वाइट वाला तगड़ा है, हालांकि वो 2 हैं। नहीं नहीं वो 2 पड़े हैं उसको पहले भी, अभी भी 2 ही हैं वो देख। ये सफेद से बड़ा गंदा पड़ गया भाई। मैं तो ये कह रहा हूँ सफेद वाला बहुत हैवी हुआ, उसने छोड़े नहीं है तब से पकड़ के। वो खींच के हम वो पीछे हो गया सफेद वाले ने छोड़ा ही नहीं है वो दे अभी तक पकड़ा हुआ उसने। बेवकूफी है मैं जो छुड़वाए इन्हें, वो रखवाली भी करते हैं, मरवाते भी हैं इन्हें।
अल्लाह वो सफेद वाले ने पकड़े बहुत हैवी हुआ था सुबह वो नहीं ना दो वो तो वो उसका वो भाग गया कोई कौन गया मुझे वो पीछे गया एक उसके वो गया वो पीछे से ये भी गया Come on.